लुधियाना के एक स्थानीय होटल में लुधियाना हॉट मिक्स प्लांट एसोसिएशन के प्रधान विनोद जैन तथा राष्ट्र धर्म मिशन के महासचिव कुंवर रंजन द्वारा प्रेस वार्ता की गई। पत्रकारों से बातचीत करते विनोद जैन ने कहा कि लुधियाना की सड़कों को बनाने के लिए जो भी टेंडर पास होते हैं उसमें बहुत बड़ा भ्रष्टाचार होता है और मौजूदा पंजाब सरकार पे आरोप लगाते कहा कि इस सरकार के कार्यकाल में बहुत ज्यादा भ्रष्टाचार हुआ है, जिसके लिए वह पूरे पंजाब में एक मुहिम शुरू करने जा रहे हैं। वहीं पत्रकारों के सवालों के जवाब देते कुंवर रंजन ने कहा कि भ्रष्टाचार को लेकर निगम की भ्रष्ट कारगुजारी के लिए सबसे पहले निगम कमिश्नर तथा मेयर से हमारा एक शिष्टमंडल मिलेगा। अगर बात न सुनी गई तो पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह तथा पंजाब कांग्रेस के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू को मिला जाएगा। वही उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार मुक्त पंजाब बनाए जाने के लिए 2 अक्टूबर से गांधी जी के बताए सिद्धांतों पर चलते सत्याग्रह किया जाएगा। जो अलग अलग शहरों में उनके साथ भी हम ताल करते हैं। मेयर साहब को हम मिलने जा रहे हैं नेक्स्ट वीक, फूलों का गुलदस्ता भेंट करेंगे और अपील करेंगे कि जैसे जैन साहब भी बता रहे थे, वो कह रहे हैं करप्शन नहीं हो रहा है, आप कह रहे हैं ना बहुत सारे ठेकेदार कह रहे हैं करप्शन नहीं हो रहा है, फिर तो बिल्कुल एक नंबर 100% काम होना चाहिए। और हमारा दावा है, इनका दावा है, चूंकि ये बेसिकली ज्यादा जानते हैं ठेकेदार लोग, ये कह रहे 40% काम नहीं हुआ, 40% से ऊपर काम नहीं हो रहा है। गेट खड़ा हो गया, देखो हाल किया प्रमोटर साहब, देखो हाल की होया, जब कितना रोड़ा पै रहा, कल पर 3 दिन 4 दिन हो गए, कितने कंप्लेंट कर रहे हैं, ये सारा भ्रष्टाचारी है, हो गई है, अभी भी वही चीज कहते भ्रष्टाचार है, ये कारपोरेशन भ्रष्टाचार हो रहा है, ਪੈਸੇ ਸਾਰੇ ਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਮ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹਾਰੀ ਤੱਕ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਗਈ, ਸਮਾਜ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣੂਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬੜਾ ਉਹ ਵੀ ਟੁੱਟ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉੱਧਰ, ਇਹ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਚਹਿਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਕਰ ਲਓ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ, ਉਹ 10 ਰੁਪਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਦਾ ਵਰਕਆਊਟ ਕਰ ਲਓ ਅਤੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਟੈਕਨੀਕ ਟੀਮ ਆ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਵੇ, 40 ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੁਕਣੇ, ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਉਹ ਉਹਦੇ ਸ਼ਿਵਪਾਲ ਜੀ ਨੇ ਹਲ ਤੱਕ ਬਲੈਕ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਗਰੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇਹ ਬੰਦੇ ਆਪਣੇ ਲਿਆ ਕੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੰਤਰ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਇਹ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੀ ਲੜਾਈ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਨਵੀਂ ਨਹੀਂ ਲੜਨ ਲੱਗੇ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ 30 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਅਫਸਰ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਵਿੱਚ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਨੇ, ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸੜਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਪਰ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਡਿਪਟੀ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇਤਾ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਰਪਟ ਕਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਕਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਸਿਰ ਉਹਨਾਂ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਠੇਕੇ ਦਾ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਕਾਇਦਾ ਪਰੂਫ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਜਿਸ ਵੀ ਟਾਈਮ ਜਾਂ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਲੋੜ ਪੈ ਗਈ ਅਸੀਂ ਪਰੂਫ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਸਾਨੂੰ ਪਰੂਫ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਦਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਮਾੜਾ ਹਾਲ ਸੜਕਾਂ ਦਾ, ਸੜਕਾਂ ਬਣਦੀਆਂ ਪਿੱਛੋਂ ਟੁੱਟ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, 4.5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਨਵੀਂ ਬਣੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਟੁੱਟੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਲੜਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਲੜਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਨਿਊਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਆ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਆ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਅਫਸਰ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਹਿਤੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਗੋਂ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਜੀ ਇਹ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਇਸ ਮੰਚ ਰਾਹੀਂ ਮੇਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕਮੀਸ਼ਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਵੀ 10 ਸੜਕਾਂ ਇਹ ਕੱਢ ਲੈਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ 10 ਸੜਕਾਂ ਕੱਢ, ਉਹਦੀ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਾਂ ਟੈਕਨੀਕਲ ਟੀਮ ਹੈ ਉਹ ਅੱਗੇ ਚੈੱਕ ਕਰੇ, ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ, ਜਦੋਂ ਕੰਮ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਹੈ, 40% 50% ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਚੈੱਕ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸੜਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਇਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੜਕ ਲਈ 100% ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ 100% ਸੜਕ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗੇ ਜੇ 100% ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਮਤਲਬ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਲਿਪਤ ਨੇ, ਉਹ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਸਾਬਤ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਪੈਸੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ,
दूजे नंबर पर एक होर NKC ठेकेदार है। हूँ NKC ठेकेदार की गल करते हैं, वो कहता जी ये तो बड़ी ईमानदारी काम होंगे उरे है, इन्हों का पार्टनर भी है नाल, इन्ह के पार्टनरशिप इन्होंने अंडरग्राउंड, वो की कहते हैं जी ईमानदार लोग है जी, कोई पैसा नहीं लगा उन्होंने। अज तो पहला इतने ऋषिपाल जी से, उन्होंने उन्होंने सड़कों को चेक किया, 40% लुक निकली, उन्होंने कहता जी ब्लैकमेल किया जाऊगा, हाले तक नहीं किया, क्यों नहीं किया? ये तो एक ऋषिपाल जी एक चंकी अहदे पर है, ये तो है नहीं, कमी जॉइंट कमीशन ने चंकी पोस्ट पर बैठे थे, उन्होंने चैकिंग की है। इस करके जो आप इन्हें सड़क चेक करा ना जी, जो बंद कहें पैसे नहीं लेंगे, तो एकदम सारा जो मामला सामने क्लीयर हो जाना वा, सब सबूत भी है, तो सब कुछ सबको है भी है, उन पेश भी करावे, लोड़ पई अदालत में, अदालत में भी देवे। पिछली सरकार के जो अफसर है भ्रष्टाचार, यह नहीं होंगे कि भ्रष्टाचार बिल्कुल नहीं होंगे, भ्रष्टाचार होंगे, पर इस सरकार की हुआ साढ़े 4 साल कल अफसर ही नहीं, उपराले लोग भी इन्वॉल्व हो गए, ये प्रॉब्लम आ गई, तो करके जो भ्रष्टाचार बढ़ गया, उन्होंने जी लगाम जी है इन्होंने को नहीं रही, हूँ अपनी मनमर्जी करते हैं, तो इस करके सारा सिस्टम जरा खराब हो गया। उन्होंने गल मैं पहले क्लीयर कर चुके हैं, उन्होंने गुमराह किया, मेयर साहब ने डिप्टी मेयर साहब गुमराह किया भी एक सारे भ्रष्टाचारी कह रहे हैं, मैं इसलिए तुम क्लीयर किया कि साढ़े को सबूत भी है। दूजे नंबर पर जो ठेकेदार संबंधित अफसर ने असं उन्होंने गल कर रहे हैं, उन्होंने की कहा कि सारे कमीशन जिन्हें भी कारपोरेशन के मुलाजिम है वो बारे तो कई कुछ नहीं, असा उन्होंने लैन देन ही है नहीं कोई, उन्होंने तो अभी लड़ते हैं। अज भी सुखबीर जी ने हूँ भी कहा कि इन्हों सरकार आँदी ये सारे जोड़े मुलाजम पक्का करना, पहला भी अकाली सरकार ने मुलाजमान पक्का किया, कांग्रेस सरकार ने साढ़े कहते ही कुछ नहीं, कोई मुलाजम पक्का नहीं किया, ये सिर्फ इन्हों की नीति है, लड़ाओ तो राज करो, ये नीति है, इस करके नीति नहीं चलनी। ये भ्रष्टाचार मैंने बड़ा डराने की कोशिश करते हैं, बड़ा प्रैशर पा रहे हैं, कदे किसी पास प्रैशर कदे किसी पास, असं ये डरने वाले नहीं, ये भ्रष्टाचारी जोड़े लोग ने कुछ भेडा ने उन्होंने नंगा करके हटा, भ्रष्टाचार क्योंकि लुधियाने एक नंबर सिटी बना, 1 नंबर सिटी, अभी लुधियाने रहने 1 नंबर सिटी तां बनेगा जे भ्रष्टाचार खत्म होएगा। ये की है कि उस बाद काफ़ी लोग साढ़े न लगे हुए हैं, काफ़ी राष्ट्र धर्म मिशन के कुमरंजन भी बैठे ने, इस तो बाद असी इन्हों को कैप्टन साहब को भी जावे। चलो राष्ट्रीय महासचिव राष्ट्र धर्म मिशन, आज हम यहाँ समर्थन करने के लिए बैठे हैं विनोद जैन जी और मिक्स प्लांट जो एसोसिएशन है उनका समर्थन कर रहे हैं, क्योंकि इन लोगों ने बहुत ही एक ज़बरदस्त कदम उठाया है और अपने व्यापार को खतरे में डालकर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई शुरू की है। तो राष्ट्र धर्म मिशन चूँकि पिछले 20 वर्षों से अपने करप्शन के खिलाफ भ्रष्टाचार के खिलाफ आवाज़ बुलंद कर रही है और इसके साथ इनका पूरा समर्थन ही कर रही है, धन्यवाद भी कर रही है, और आने वाले दिनों में 2 अक्टूबर को गांधी जी की जयंती है, उस पर हम लोग सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत कर रहे हैं। उससे पहले नेक्स्ट वीक हमारा प्लान है कि मेयर साहब को और कमिश्नर साहब को विनती करेंगे, जैसा जैन साहब ने बताया 10 सड़कों की जल्द से जल्द वो इंक्वायरी लगवाएं, अगर यहाँ पर काम नहीं होता तो उसके बाद तुरंत हम नवजोत सिंह सिद्धू जी जो कांग्रेस के प्रधान हैं और कैप्टन अमरिंदर सिंह जी इनको भी मिलकर और अपील करेंगे कि वो जल्द से जल्द कार्रवाई करें इन भ्रष्ट अफसरों पर और उन 10 सड़कों की इंक्वायरी करी जाए जिसको लोग कह रहे हैं कि वो बहुत अच्छे तरीके से बनाए। साथ ही साथ 2 अक्टूबर से एक बहुत बड़ा जन जागरण अभियान हम शुरू कर रहे हैं जो लुधियाने से शुरू होगा, लुधियाने के 95 वार्ड में पहले जनता को जगाएंगे और उसके बाद पूरे पंजाब में पंजाब को करप्शन फ्री करने के लिए हमारा ये अभियान चलेगा। हमारे 10,000 मेंबर दिन रात कंधे से कंधा मिलाकर जो हमारे ठेकेदार भाई हैं जिन्होंने अपने व्यापार को खतरे में डालकर और एक बहुत बड़ी चुनौती सरकारी तंत्र जो भ्रष्ट सरकारी तंत्र है उससे लड़ने की कोशिश की है, आज लुधियाना की 50 लाख जनता उनके साथ है, लोगों के फ़ोन आते हैं, हज़ारों की संख्या में लोगों के फ़ोन आ रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा मूवमेंट बन गया है। आने वाले दिनों में गांधी जी के मार्ग पर चलते हुए सत्याग्रह अभियान को हम बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से चलाएंगे और पंजाब को लुधियाने को करप्शन फ्री करेंगे।